बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैर वाफियत से होंगे। मैं आपका अपना भाई मोहम्मद सईद, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मलिक सईद आर्टोज। आज की न्यू वीडियो में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आपने वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना है। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। आज की जो हमारी वीडियो का टॉपिक है आप देख सकते हैं, ये मैंने मैग्नेट बाहर निकाल लिया और ये गोल्ड हेड की गोल डब्बी है ये बाहर निकाल ली है। मैग्नेट इसलिए खोला है कि आप देख सकें जो इसकी लीकेज है और इसकी टाइमिंग चेन आवाज करती है। टाइमिंग चेन डालने लगा हूँ, आपको दिखाऊंगा किस तरह टाइमिंग चेन डलती है और कौन सी इसकी लीकेज के लिए कौन सी सीलें डालनी चाहिए। सबसे पहले इसका ऑयल निकालेंगे। ये ऑयल का नट है, इसको खोल रहे हैं, आप देख सकते हैं। ये बहुत ज्यादा ऑयल चला हुआ है इसलिए कम निकल रहा है, आप देख सकते हैं। टाइमिंग चेन डालने के लिए ये मैग्नेट प्लेट बाहर निकालनी पड़ती है। ये इधर चार मुंह के दो पेच होते हैं, एक इधर लगता है और एक इधर। पहले टी हैंडल और हथौड़ी की मदद से इनको पहले नरम करना है, खोलने में आसानी होगी, आप देख सकते हैं। और ये मोटी बिट है, बिट के साथ इसको खोलेंगे, आप देख सकते हैं। ये खोल रहे हैं, तब खोलेंगे, आप देख सकते हैं। ये दोनों खुल गए हैं और अब चार पेचकस की मदद से ये दोनों पेच खोल रहे हैं, आप देख सकते हैं। ये एक खुल गया और ये दूसरा खोल रहे हैं। ये दोनों खोलियां आप देख सकते हैं। पेचकस की मदद से मैग्नेट प्लेट बाहर निकाल रहे हैं और ये बाहर निकाल लिया, आप देख सकते हैं। और ये 14 की घोटी है, आप देख सकते हैं। ये नीचे वाला टाइमिंग का नट है और ये 14 के टी हैंडल की मदद से खोलेंगे इस और 14 की घोटी लगाई है और अब इसको हाथ से खोल रहे हैं और ये इसकी टाइमिंग किल्ली है, ये बाहर निकाल लिया है। इसकी दाना रबड़ ऊपर होती है वो बिल्कुल खत्म हो चुकी है। इस जगह पर चार मुंह पेचकस लगाकर आप देख सकते हैं। ये 9 की घोटी है, घोटी राड की मदद से ये फ्रंट गरारी के नट हैं टाइमिंग के, ये खोल रहे हैं। इनको खोल रहे हैं, बाहर खोलेंगे, आप देख सकते हैं। एक खुल गया और ये दूसरा खोल रहे हैं और ये तीसरा है, आप देख सकते हैं। तीसरा खोल लिया। एक मुंह पेचकस की मदद से इस तरह टाइमिंग गरारी बाहर निकालेंगे, आप देख सकते हैं किस तरह निकालेंगे टाइमिंग गरारी। ये गरारी बाहर निकाल लिया। ये 10 का टी हैंडल है और इधर का बोल्ट है ये वाला और 10 के टी हैंडल से इसको खोलेंगे, आप देख सकते हैं। ये रूलर बोल्ट खोल लिया और ये टाइमिंग चेन है, अब इसको बाहर निकालेंगे। ये चार मुंह पेचकस है और बड़ा रूलर रबड़ बाहर निकालने लगे हैं, आप देख सकते हैं। ये देखें, ये कटा हुआ है और ये टाइमिंग चेन है, ये बिल्कुल खत्म हुई पड़ी थी, बहुत ज्यादा आवाज देती थी। टाइमिंग चेन बाहर निकाल लिया है। अब आपको दिखाऊंगा इसके अंदर डालने का तरीका। न्यू टाइमिंग चेन, ये इसका छोटा रूलर रबड़ है, 2 रूलर रबड़ होते हैं ये वाले और ये एक टाइमिंग चेन होती है। ये मुकम्मल टाइमिंग चेन किट बनती है। ये तो बिल्कुल खत्म हुआ पड़ा था इसलिए टाइमिंग चेन आवाज देती थी। आप देख सकते हैं जो रिक्शा की टाइमिंग चेन होती है, जो चाइना बाइक की टाइमिंग चेन होती है वो 84 लिंक की आती है, आप देख सकते हैं। सुराब की आएगी 84 लिंक की। अब इसकी टाइमिंग चेन डालने लगे हैं, आप देख सकते हैं। ये क्राउन लिफान की टाइमिंग चेन है, ये अकेली टाइमिंग चेन है। इसको बाहर निकाल रहा हूँ और ये न्यू टाइमिंग चेन है और ये इसके रूलर रबड़ हैं, आपको दिखाऊंगा। ये 2 रूलर रबड़ हैं, एक बड़े वाला है और ये छोटे वाला है। ये टाइमिंग चेन इसके अंदर डाल रहे हैं, आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं उधर से टाइमिंग चेन डाली है, इस साइड पर आ गई है और अब इसके ऊपर लगाएंगे और ये इसके अंदर आप देख सकते हैं ये गरारी है
इसके ऊपर टाइमिंग चेन लगाएंगे। इस तरफ तो बैठ गई है, अब इसके ऊपर बिठा लिया। आप देख सकते हैं ये केम है, केम के ऊपर टाइमिंग चेन बिठा लिया। ये बड़े वाला रूलर रबड़ है, इसके अंदर डालेंगे, इसके अंदर सिलेंडर के अंदर आएगा। टी हैंडल की मदद से इसको अंदर डालेंगे। ये अंदर रूलर रबड़ चला गया, आप देख सकते हैं रूलर रबड़ इसके अंदर चला गया। रूलर रबड़ का सुराख जो होगा, ये रूलर रबड़ का बोल्ट इसके अंदर लगाएंगे, आप देख सकते हैं। और ये हाथ से टाइट कर रहे हैं रूलर बोल्ट को, रूलर बोल्ट टाइट कर रहे हैं 10 की चाबी की मदद से। ये टाइट हो गया। ये छोटा रूलर है, ये इस जगह पर लगेगा। ये घोड़ा पत्ती है, छोटा रूलर इस जगह पर फिट होगा, आप देख सकते हैं। ये छोटा रूलर फिट हो गया। ये टाइमिंग गरारी है, इसके अंदर डालेंगे। और ये छोटा पेचकास है, ये पेचकास की मदद से टाइमिंग चेन गरारी के ऊपर लगाएंगे। ये टाइमिंग गरारी लगा लिया। ये मैग्नेट है, ये मैग्नेट लगाएंगे और ये मैग्नेट का टॉप है। देखेंगे जो ये निशान है, इस निशान के बराबर होना चाहिए। इसकी टाइमिंग आउट है, आपको दिखाऊंगा किस तरह लेकर आते हैं। और देख सकते हैं ये जो निशान है ये थोड़ा सा आउट है। और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल निशान बराबर आ गया। और ये जो टी का निशान है इस सुराख के बिल्कुल सामने है, आप देख सकते हैं। अब टाइमिंग बैठ गई है। मैग्नेट थोड़ा सा जैसे घुमाएंगे, ये हेड वाली केम के सुराख बिल्कुल सामने आ जाएंगे। और ये गरारी जो फिट हुई है, ये इसके नट हैं 3, ये फिट कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। पहले हाथ से लगाएंगे, दूसरा और ये तीसरे नंबर का, आप देख सकते हैं। टाइट कर रहे हैं, मदद से इनको अच्छी तरह टाइट करेंगे ये तीनों को। और ये तीसरे नंबर का टाइट हो रहा है। एक टाइट हो गया, ये दूसरा और ये तीसरा, तीनों टाइट हो गए हैं। ये गोल डब्बी है, गोल डब्बी के ऊपर समझ बोर्ड लगाएंगे जैन के ऊपर कि ऑयल लीकेज ना हो। ये गोल डब्बी लगा ली है और ये फिट हो रही है। ये गोल डब्बी लगा ली है, 10 के टी हैंडल की मदद से गोल डब्बी का एक्सल टाइट कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। ये टाइट हो गया। और ये इसका प्लग होल्डर है, ये लगा रहे हैं। ये इसका मैग्नेट सील छल्ला भी लीकेज था और ये सील निकाल लिया, आप देख सकते हैं। और ये इसका छल्ला भी निकाल रहे हैं, ये छल्ला बाहर निकाल लिया। अब इसकी सफाई करके आप देख सकते हैं ये मैग्नेट सील है। ये नोक की जेन्युइन तो नहीं है, फर्स्ट कॉपी है, ये लीक नहीं होती। ये बहुत अच्छी सील है। मैं आपको यही कहूँगा पहले तो आप जेन्युइन डलवाएं। अगर जेन्युइन ना डालें तो नोक की फर्स्ट कॉपी डाल लें तो फिर भी मैग्नेट सील लीक नहीं होगी। ये मैग्नेट सील फिट कर रहे हैं, तो बिठा रहे हैं सील को। ये सील बैठ गई है। ये छल्ला है, ये क्राउन लिफान का न्यू छल्ला है, ये इसके ऊपर लगाकर ये लगा लिया। ये गेयर लीवर सील इसकी लीक है, आप देख सकते हैं। ये लीकेज थी और ये सील बाहर निकालने लगे हैं। और ये सील बाहर निकाल लिया, आप देख सकते हैं। ये जहाँ गेयर लीवर सील फिट होगी उस जगह पर साफ कर रहे हैं कपड़े की मदद से। ये भी फर्स्ट कॉपी है, जेन्युइन नो की नहीं है। मेरी फितरत है, मैं झूठ नहीं बोलता। जो चीज़ डालता हूँ सरेआम डालता हूँ, बताकर डालता हूँ। ये भी इंशाल्लाह लीकेज नहीं करेगी। मैं कहता हूँ कि भाई का इतना खर्चा ना हो, खर्चा नॉर्मल हो और चीज़ भी अच्छी वाली डालूँ। ये नो की फर्स्ट कॉपी है, लोकल सील नहीं है। ये भी इंशाल्लाह लीक नहीं होगी। ये इसके अंदर डाल रहे हैं और ये बिठा रहे हैं, आप देख सकते हैं। फिट हो गई है। ये टाइमिंग किली है, आप देख सकते हैं। ये इसकी दाना रबड़ बिल्कुल ख़त्म थी और ये क्राउन लिफान की न्यू दाना रबड़ डाल रहे हैं।
आप देख सकते हैं ये टाइमिंग वाली किल्ली है और ये दाना रबड़ है, ये इसके ऊपर लगाकर और ये दाना रबड़ लगा रहे हैं और ये दाना रबड़ लग गई है। और पहले पेच कास की मदद से टाइमिंग किल्ली को थोड़ा सा ऊपर उठाएंगे। और ये टाइमिंग का स्प्रिंग है और ये टाइमिंग का नट है नीचे वाला 14 नंबर का, और ये टाइमिंग का स्प्रिंग लगाकर और ये टाइमिंग नट है, अब हाथ से टाइट कर रहे हैं और ये 14 की गोटी की मदद से टाइमिंग वाला नट टाइट कर रहे हैं। ये इतनी नरम होनी चाहिए जितनी ये नरम है, आप देख सकते हैं। सील के ऊपर सॉल्यूशन लगाकर, ये सॉल्यूशन इसलिए लगा रहे हैं ताकि ऑयल सील गर्म होकर फटेगी नहीं, बाहर नहीं निकलेगी। और छल्ले के ऊपर सॉल्यूशन लगा रहे हैं। सॉल्यूशन देखें किस तरह लगाया और ये मैग्नेट प्लेट फिट कर रहे हैं, आप देख सकते हैं किस तरह फिट हो रही है। ये दिखा रहे हैं मैग्नेट प्लेट, आप देख सकते हैं प्लेट बिठा रहे हैं, आप देख सकते हैं किस तरह बैठ गई है और ये बैठ गई है। ये मैग्नेट प्लेट के नट हैं और ये टाइट कर रहे हैं, एक लग गया और ये दूसरा लगा रहे हैं। और ये दोनों नट टाइट हो गए हैं। जगह वॉश कर रहे हैं जो सारी, आप देख सकते हैं ये सारा ऑयल लगा हुआ है, ये वॉश कर रहे हैं। आप देख सकते हैं ये वॉश हो गया, ये हवा लगा रहे हैं और ये मैग्नेट लगा रहे हैं। और ये मैग्नेट का नट है 14 नंबर का, ये पहले हाथ से लगाएंगे। ये 14 की गोटी राड की मदद से मैग्नेट टाइट कर रहे हैं, ये मैग्नेट टाइट हो गया। ये मैग्नेट टापा लगा रहे हैं, ये मैग्नेट टापे के बोल्ट हैं। ये 3 बोल्ट हैं और ये टाइट कर रहे हैं मैग्नेट टापे के बोल्ट। ये दूसरा और ये मैग्नेट टापा टाइट हो गया। ये इसका गेयर लीवर है यूनाइटेड का, ये लगा रहे हैं, आप देख सकते हैं। और ये गेयर लीवर बोल्ट है, ये इसके अंदर लगा रहे हैं। गेयर लीवर बोल्ट टाइट कर रहे हैं। ये इसके आगे 10 का नट लगेगा, फिर ये टाइट होगा, आप देख सकते हैं। ये टाइट हो गया गेयर लीवर। ये लगा रहे हैं, न्यू पेट्रोल पंप लगा रहे हैं, आप देख सकते हैं। पेट्रोल पाइप लगा लिया। ये शेल 1 लीटर है, ये रिक्शे के अंदर 800 ml भी डाल जाता है, लीटर का भी डाल जाता है। ये इसका लीटर ऑयल डालने लगे हैं। ये 1 नंबर जेन्युइन ऑयल है। ये इसकी सील खोली है, ये मुकम्मल 1 लीटर ही डालेंगे। मेरे बाज मैकेनिक हजरात ऑयल बचा लेते हैं, मुकम्मल नहीं डालते। मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह ऑयल डालना है, एक एक कतरा इसके अंदर नचोड़ूंगा। और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल एक एक कतरा इसके अंदर जा रहा है। ये इसके अंदर ऑयल डाल लिया और ये ऑयल गेज है, ये इसके अंदर लगाकर टाइट करेंगे। ये टाइट हो रही है ऑयल गेज, ये टाइट हो गई है। ये वही रिक्शा है जिसकी टाइमिंग चेन डाली है, सीलें वगैरह भी डाली हैं, ऑयल भी डाला है। अब इसको स्टार्ट कर रहे हैं, आपको दिखाऊंगा कौन सी किस किक पर स्टार्ट होता है। पहली पर होता है, दूसरी पर होता है, तीसरी पर होता है। ये पहली किक पर स्टार्ट हो गया है, इसकी ट्यूनिंग वगैरह भी की थी, आप देख सकते हैं। आप देखें
अब इसकी देखें टाइमिंग चेन की आवाज़ बिल्कुल खामोश है। उम्मीद करता हूँ ये टाइमिंग चेन डालने वाली वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, शुक्रिया।